अगर किसी भाई की कौन सी सीट लूज हो तो क्या करना है, देखिए कितनी लूज है सीट। ये सीट बिल्कुल लूज है, तो इसके अंदर क्या करना है आपको, इसमें अंदर टक मारना है। मैं दिखा रहा हूँ टक किस तरह लगता है। ये देखिए इस तरह से टक मार लेना है, इस तरह से निशान कर लेना है। और अब देखिए ये नहीं जाएगा क्योंकि ठोकना पड़ेगा। मुझे अच्छी लगे तो इसको लाइक करें और चैनल को मेरे फॉलो करें।